भारत की जनता ने करोड़ों बार कंप्लेन किया है रेलवे को कि भाई एसी कंपार्टमेंट में जो ब्लैंकेट ओढ़े रहते हैं, रात के समय एसी कोच में घुसने पे ऐसा लगता है कि किसी मुर्दा घर में आ गए हैं। सब व्हाइट व्हाइट ओढ़े हुए हैं सुबह सुबह। फाइनली रेलवे ने ये ब्लैंकेट को लॉन्च किया, कलरफुल ब्लैंकेट। अभी तो ये कुछ कुछ रूट्स पे ही चलेगी, जैसे कि राजस्थान वाले रूट पे, क्योंकि ये ब्लैंकेट वहीं के कल्चर से आ रहा है। लेकिन धीरे धीरे ये रोल आउट हो जाएगा पूरे इंडिया में। भाई ये सब तो ठीक है, ब्लैंकेट का कलर फलर, लेकिन लोगों का देखो कमेंट कैसा आ रहा है कि भाई 15 घंटा ट्रेन लेट चल रहा है, 72 के जगह 200 लोग एक बॉगी में घुस जा रहे हैं, पान मसाला थूक रहे हैं कहीं भी, बाथरूम के बगल में लोग सो रहे हैं, और ये सब छोड़ के ब्लैंकेट लॉन्च पे फोकस कर रही है सरकार। पॉइंट तो है भाई, पहले बेसिक प्रॉब्लम पे फोकस करना चाहिए। लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।